सुनो, कुछ कहना था तुमसे। वो अपना कीमती वक्त मुझे सुनने के लिए निकालोगे क्या? खुद बिना कुछ कहे मेरी बातों को चुपचाप सुनोगे क्या? फिर मुझे मुस्कुराने पर मुझसे बातें करोगे क्या? मेरे कहने में एक बात पूछनी थी तुमसे, मेरी बात का जवाब नहीं जानती मैं, फिर भी कहनी थी तुमसे। उस बात को मेरे बोलने के बाद तुम खत्म करोगे क्या? बात ज़्यादा बड़ी नहीं, हाँ, मगर बात थोड़ी अलग है। नहीं जानती मैं सही या गलत है, मगर बात तो है और ख़ास भी। एक शाम तुमने यूं ही मेरे ख्वाब में आकर अपना कदम बढ़ा लिया। मुझे खुद से मिलाकर मेरे नसीब को एक नया जन्म बना दिया। मेरे ख्वाब में तुम मुझसे यूं ही मुस्कुराकर बातें कर रहे थे और मैं बिन बोले ही तुमको अपने सारे जज्बात शायद पढ़ा रही थी। तुम वाकिफ़ थे या शायद नहीं थे। उस दौरान ये बात मुझे एक अलग ही रास्ता दिखा रही थी, बता रही थी तुम्हारे एक खास होने की वजह, और वो वजह शायद कहीं ना कहीं बना रही थी तुम्हारे लिए मेरे मन में तुम्हारी अलग जगह। तुम्हारी बातों को मैं उस दौरान सुन तो रही थी, मगर अपने ख्वाब में भी उन बातों को सुनकर मैं अलग ख्याल बना रही थी। मेरे ख्वाब का ख्याल बड़ा ही हसीन था, जिसमें तुम्हारा मेरे ख्याल में आने से मेरा ख्याल भी अमीर था। मैं तुमको अपने ख्वाब के ख्याल में महसूस कर ही रही थी कि तभी अचानक से तुमने चुटकी बजाकर मेरे ख्वाब के ख्याल को गायब कर दिया और पूछा कि क्या हुआ, कहाँ खो गई। मैं ये सुनकर मुस्कुराकर शर्माकर खामोश हो गई। वो ख्वाब में तुमको एक अलग ही तरह से मैंने जाना। ख्वाब में ख्याल आना कोई तकल्लुफ़ नहीं था शायद, तुम्हें सुनकर महसूस करना था शायद, तुमसे गुफ्तगू करना था शायद। उस ख्वाब में भी तुम्हारी गुफ्तगू खास थी, शरारतें खास थी और मेरे मन में तुम्हें कुछ बताने की आस थी। ख्वाब वो बहुत कीमती था, एक एहसास था जो मेरे पास था, जो शायद एक राज था। बस यही ख्वाब की वजह से कुछ कहना था तुमसे। मुझे सुनने के लिए कीमती वक्त निकालोगे क्या? बात ज़्यादा नहीं, बात बस ज़रा सी है। बात इतनी है कि मेरे कविताओं में मेहमान थे तुम, और वो भी शायद पहली बार। मेरी किताब और कलम ने जब से तुमको लिखा है उन्हें इश्क हो गया है, और वो भी मुझसे कहती हैं कि मेरे लफ्ज़ों के हकदार हो तुम। उन लफ्ज़ों की मीठी मीठी आदतों में आते बार बार हो तुम। बात ज़्यादा नहीं, बात बस इतनी है कि उस मेहमान से मेरी कविताओं के इकलौते हकदार बनोगे तुम। क्या मेरी कविताओं में अपना घर बनाकर उन पर राज करोगे तुम? मेरी किताब के इकलौते दोस्त बनोगे क्या? बोलो ना, मेरी कविता के इकलौते दोस्त बनोगे क्या? थैंक यू। कैसा लगा? अच्छा, एक और सुनाऊं? एक लिखा था मैंने हिचकियाँ करके, शायद बहुत लोगों ने सुना भी होगा। मैं पॉडकास्ट भी बोलती हूँ, तो मेरे पॉडकास्ट सुने होंगे तो सुना होगा। उसमें बोला था मैंने, तो ये भी मैं सुनाती हूँ ऐसी हिचकियाँ। सोचती हूँ शायद कभी कभी उसे भी हिचकियाँ तो आ ही जाती होंगी जब मैं उसे याद करती हूँ, या वो भी मुस्कुरा ही देता होगा अक्सर जब वो मुझे याद करता होगा। मैं ऐसी कलम लेकर अपनी किताब के पन्नों पर कुछ अपने लफ्ज़ों से खेल रही थी। कभी जज्बाती होकर मोहब्बत के इजहार के शब्द लिख देती, तो कभी उदास होकर मोहब्बत के इकरार के शब्द लिख देती, और कभी कभी जब खामोश हो रही थी तो पन्नों को अधूरा छोड़ दूसरे पन्नों की तरफ चली जाती। पिछले 10 मिनट से मैं यही कर रही थी। फिर अचानक से तेरा ख्याल जो जहन में था वो याद बनकर मुझे और सताने लगा। अब मसला ये था कि तुझे याद करती रहूं या तुझे याद करते करते तुझे एक बार फिर पन्नों पे उतार दूं। तो बस इस बार तुझे पन्नों पर उतारा मैंने, तो हिचकियों के रूप में, कि हिचकियाँ तो तुझे आज भी आ ही जाती होंगी जब मैं तुझे याद करती हूँ। हमारी हर एक मुलाकात के जिक्र जब मैं अपनी किताब के पन्नों से करती हूँ। मोहब्बत जो किसी और से नहीं, वो मैं तुझसे करती हूँ। मेरे शब्दों में तुझे शामिल कर एक हल्की सी मुस्कान जो चेहरे पर आती है मेरे, और उसे देखकर जब मेरी सहेलियां भी मुझे चिढ़ाती हैं, शायद हिचकियाँ तो आ ही जाती होंगी तुझे जब मैं तुझे याद करती हूँ। तुझसे हर जन्म की मुलाकात की फरियाद करती हूँ। तेरे साथ बिताए पलों की अपनी किताब से बात करती हूँ। क्या करूँ, किसी और से जिक्र करने का मन ही नहीं करता। देर रात में जो तेरे एक फ़ोन कॉल से मुस्कान आती है, और या कभी तेरे एक मैसेज में शराफत से मेरी मुस्कान जब खो जाती है, ये किसी से जिक्र करने का मन ही नहीं करता। सुना है आजकल मोहब्बत को नज़र लगना लाजमी है शायद। खैर, तेरे बारे में याद करते करते और अपनी किताब के पन्नों पर तुझे उतारते उतारते मेरी किताब भी खुश होती है। पर कभी कभी जलन उन्हें भी होती है, क्योंकि मोहब्बत तो वो भी है मेरी और तू भी। एक फ़र्क है, मेरी किताब को हिचकियाँ नहीं आती ना, पर शायद इतने वक्त बाद आज भी हिचकियाँ तो आ ही जाती होंगी तुझे जब मैं तुझे याद करती हूँ। इस बार तुझे लिखकर वो पन्ने अधूरे नहीं छोड़ते, क्योंकि बात यहाँ हिचकियों की थी।
सोचती हूँ शायद कभी कभी हिचकियाँ तो आ ही जाती होंगी तुझे जब मैं तुझे याद करती हूँ। यहाँ तू भी मुस्कुरा ही देता होगा अक्सर जब तू मुझे याद करता होगा। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू।